ये वो पार्सल जिसको हम अभी ओपन करेंगे, जिसमें हमारा मिक्सर है EPM 6। तो पूरा आप देख सकते हैं, पूरा सील है और पूरा नया है। ये देख सकते हैं, यही है आपके डेसिबल प्रो सिस्टम्स। अभी भी हमने खोला नहीं है, आप देख सकते हैं इसको थोड़ा। हाँ, वॉइस देख लीजिए। और नाम है साउंडक्राफ्ट EPM 6। ये नंबर लिखा हुआ है, कोड है 8543 वन पीस। ये प्राइस तो इसका 11,850, उसके बाद 18% GST IGST। रोटेशन करने के लिए इसके अंदर सिलिका जेल भी है। ये 6 चैनल मिक्सचर है। तो मिक्सचर तो है, अब ये चलता है कि नहीं चलता है, अब उसको खोल के हम दिखेंगे। इसके अंदर और एक चीज़ है, ये वाला निकाल के, ये उसका मैनुअल है, पूरा यूजर गाइड मैनुअल पूरा है। ये तो दिया हुआ है, इसको हम पढ़ेंगे अभी। और ये है 6 चैनल, वही अब देख सकते हैं मिक्सचर है EPM 6 साउंडक्राफ्ट का। ठीक ठाक है, सिलिका जेल है इसके अंदर। तो बाकी सारा चीज़ है, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। कवर को उठा लीजिए। यही है पूरा सिस्टम, इसका पूरा रिव्यू हम लोग बनाएंगे। अभी तो अनबॉक्सिंग करते हैं, अभी इसको पावर सप्लाई देंगे और सारा कॉर्ड लगाएंगे, उसके बाद टेस्ट करेंगे। इसीलिए वीडियो को अभी पॉज कर रहे हैं, इसके बाद इसको ऑन करेंगे। फिर भी नहीं हुआ है, देख लीजिए, ये सब नंबर फोन लिखा हुआ है, बाद में काम में आएगा। और पीछे कुछ लिखा है, कुछ पावर सप्लाई यहीं पे है, मेन फ्यूज भी है यहाँ पे। हाँ, सारा चीज़ है यहाँ। ठीक है, ओके, चलिए।